लेकिन एक सेकंड, भैया ये रास्ता किधर को जाएगा? भैया ये रास्ता किधर को भी नहीं आएगा, लेकिन जाना तुमको पड़ेगा। अरे भैया मेरे कहने का ये मतलब है मैं किधर खड़ा हूँ? भाई तुम हमारे सामने खड़े हो। अरे भैया मेरे कहने का ये मतलब है हम उन तीनों कहाँ पर खड़े हैं? भैया अपन तीनों आमने सामने खड़े हैं। अरे भाई मैंने तुमसे रास्ता पूछ के गलती की, इससे अच्छा तो मैंने अपने सर में चप्पल क्यों नहीं मार ली? अरे भाई तुम क्यों कष्ट कर देती हो, उसे मैं ही मार देता हूँ तुम्हारे सिर में।